बिल्कुल। यहाँ एक मज़ेदार और प्यारी कार्टून कहानी है। एक बिल्ली के ऊपर जो घर के सारी काम कर रही है। कहानी का नाम चमकी बिल्ली की बजी जिंदगी। एक छोटी सी गली में रामो काका का घर था। उनके घर में रहती थी एक बिल्ली। नाम था चमकी। लेकिन चमकी कोई आम बिल्ली नहीं थी। वो तो घर की सीईओ थी। चीफ एग्जेक्टिव ऊंची म्याऊं। सुबह बजे ही चमकी उठ जाती। सबसे पहले वो अलार्म बजाती। मतलब रामो काका के मना पर जंप मारकर उन्हें जगा देती। फिर किचन में जाकर दूध गर्म करती। असल में गैस ऑन करके सब कुछ गिरा देती, पर नीयत तो अच्छी थी। रामो काका के स्लीपर्स मना में उठाकर लाती। चाहे गलती से कभी एक स्लीपर पड़ोसी शर्मा जी के घर का ही क्यों ना हो। फिर चमकी झाड़ू लगाती। यानी पूरे घर में घूमकर अपनी पूंछ से धूल उड़ाती। कभी कभी